नमस्कार, मैं मिसिस पूनम लोहान फतेहचंद महिला महाविद्यालय हिसार के साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के द्वारा आयोजित नेशनल वेबिनार जिसका विषय है इफेक्ट ऑफ कोविड-19 ऑन चिल्ड्रंस हेल्थ एंड डेवलपमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज के राष्ट्रीय वेबिनार के रिसोर्स पर्सन डॉक्टर वेद प्रकाश जी हैं, जो कि एट प्रेजेंट HES स्टेट ऑफिसर HSVP में कार्यरत हैं। मैं डॉक्टर वेद प्रकाश जी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ कि आज के वेबिनार में डॉक्टर वेद प्रकाश जी हमें बच्चों की हेल्थ एंड डेवलपमेंट के बारे में विस्तार से बताएंगे कि किस प्रकार कोविड-19 का बच्चों के हेल्थ और डेवलपमेंट पर इफेक्ट पड़ रहा है। डॉक्टर वेद प्रकाश जी ने अपनी MBBS की डिग्री PGIMS रोहतक से प्राप्त की है और एज ए मेडिकल ऑफिसर वो वहाँ कार्यरत रही हैं। उसके बाद आई वॉन्ट टू से विद ग्रेट प्लेजर कि डॉक्टर वेद प्रकाश जी ने SS एग्जाम क्लियर किया और विभिन्न क्षमताओं पर कार्य किया, लाइक सिटी मजिस्ट्रेट, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, MD शुगर मिल, GM रोडवेज एंड नाउ एट प्रेजेंट स्टेट ऑफिसर HSVP। HES के दौरान डॉक्टर वेद प्रकाश जी ने साइकोलॉजी को डीपली स्टडी किया और काफ़ी कुछ नॉलेज वहाँ से इन्होंने गेन की है। इट इज़ ए मैटर ऑफ ग्रेट प्राइड फॉर अस दैट टुडे डॉक्टर वेद प्रकाश जी विल मेक अस अवेयर अबाउट टुडेज टॉपिक, दैट इज इफेक्ट ऑफ कोविड-19 ऑन चिल्ड्रंस हेल्थ एंड डेवलपमेंट। अब मैं मिस सविता को आमंत्रित करती हूँ कि वो वेबिनार के विषय में कुछ इंस्ट्रक्शन दें आपको। Good morning, everyone. I am Savita. I welcome you all in this webinar. We are grateful to you, sir, that you gave your time from a busy schedule for us. And your skills and talents will be a great addition to our webinar. Now, before we start, let me explain how listeners can talk to us during the webinar. Please mute your microphone to continue the webinar without disturbance. If you have any questions, you can just type it in the chat box. We will bring them up at the end of the session positively. You will get your feedback form in the chat box also. Now, I request our respected principal ma'am, Dr. Anita Sehrawat, to say a few words to welcome special guests. Good morning. Good morning. Good morning. And I give a warm welcome to all of you to the national webinar on the topic Effects of COVID-19 on Children's Health and Development, organized by the Department of Psychology of FC College for Women, Hisar. In the present scenario, we are suffering under a fearful impact of the pandemic COVID-19. All sections of society and all age groups are affected by COVID-19, but children are worst affected.
from their academic success to their social skills and mental health, the pandemic is a crisis for today's children. Children all over the world thrive and develop an all-round personality only when they are safe and protected, when their family and community connections are stable, when their basic needs are met. Apart from this, the children need to perform normal activities like going to school, playing with friends without any fear and hesitation. But the coronavirus pandemic and its continuous spread are disrupting nearly every aspect of the children's life, their health, mental development, learning, behaviors, their families, economic security, and their protection from violence or abuse. Only with the collective effort from all the walks of life, we can provide a healthier and safer world for the children, where due care will be taken about their mental health as well as about their all-round personality development. Let us now lend a warm welcome to Dr. Ved Prakash, our resource person from today's webinar, and understand better the impact of their pandemic on children's health and development. Thank you. Stay home, stay safe, and be healthy. Welcome, sir. Thank you, ma'am. And I'm really thankful to the principal, ma'am, of Fatehchand College, Hisar, and to the psychology department also, who gave me a chance to interact with you persons and to interact with the students of your college. And to all the students, I extend a very, very warm welcome to you all. And let us start with the thing that ma'am has continued. What is corona and what are the effects of the corona on the lifestyle of a individual, on the lifestyle of a family, on the effect of the corona on society also, effect of the corona particularly on the developing children, to the adolescent and to the young age group. So I will start since December 2019, the health systems around the globe have struggled with an increasing number of cases of a viral respiratory syndrome, and we label it as a corona. Corona is the disease, and it is caused due to the novel coronavirus, and we named it as a COVID-19 virus. So let me say ki we will be using the bilingual mode for the easy communication and for the easy transmission of the thoughts. So what is corona? Corona hai kya? Ye ek bimari hai jo ek virus se hui hai, aur virus jo hai wo mutation ke karan iski hum vaccine bhi abhi tak develop nahi kar paaye hain, aur iski koi specific cure ya specific medicine hum abhi tak bana bhi nahi paaye hain. Aur yahi sabse bada worry hai ki hum iske liye koi specific vaccine aur dawai nahi bana paaye. और ये सबसे पहले कोरोना या कोविड-19 का आउटब्रेक वो सिटी ऑफ वुहान था इन द ह्यूबेई प्रोविंस ऑफ चाइना. वहां से कोविड का आउटब्रेक हुआ और वहां से स्लोली आप देखें कि दिसंबर 2019 से और आज हम वी हैव पास्ड ओनली 7 or 8 months इन बिटवीन. 7 से 8 महीने में हम 1 करोड़ के आसपास पूरे वर्ल्ड वाइड कोरोना के केसेज आ चुके हैं. हम अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में केसेस आ चुके हैं अराउंड 6 लाख, और अगर हम हरियाणा स्टेट की बात करें तो हरियाणा में वी हैव क्रॉस्ड 15,000 मार्क्स. तो आप देख सकते हैं कि ये आउटब्रेक है, और सिर्फ इंडिया या हरियाणा की बात ना करके अगर मैं पूरे वर्ल्ड की बात करूं तो बारिंग सर्टन कंट्रीज ये पूरे वर्ल्ड में स्प्रेड कर चुका है. इसलिए हम इसको पेंडेमिक बोलते हैं कि इट हैव अफेक्टेड द होल ऑफ द वर्ल्ड, होल ऑफ द ग्लोब. And if I harp upon my medical background, corona जो है दो रूप में present करता है. एक तो है asymptomatic,
एसिम्टोमेटिक वो हैं जिनका कभी भी कोई सिम्टम्स नहीं आता बट स्टिल दे आर कैरिंग द वायरस, दे आर द एसिम्टोमेटिक कैरियर्स ऑफ द वायरस, और वो उनके खुद के डिजीज नहीं है बट वो कम्युनिटी में ट्रांसमिट करते हैं, दूसरे लोगों को ट्रांसमिट कर रहे हैं। दूसरे सिम्टोमेटिक हैं। सिम्टोमेटिक में क्या होगा? सिम्टोमेटिक में फीवर आएगा, कफ, फटीग होगा, आदमी थका थका रहेगा, कुछ अपर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स आएंगे जैसे कि नेजल कंजेशन है, आपके रनिंग नोज है, आपके सांस लेने में दिक्कत है, बहुत तेज बुखार हो गया आपके, या कई बार गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स हैं कि पेट में दर्द हो जाना, उल्टियां लगना, नोजिया हो जाना, जी मचलाना, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हो सकता है और एब्डोमिनल पेन, और इन सर्टन केसेस डायरिया आल्सो। सो दीज आर द सर्टन वेरी बेसिक थिंग्स जो कोरोना और कोविड वायरस का हम सबको पता भी होना चाहिए कि ये कुछ चीजें हैं, ये कुछ सिम्टम्स हैं, ऐसे प्रेजेंट करते हैं, और ये ट्रांसमिट कैसे करता है। ट्रांसमिट के इसके दो रूट हैं। एक तो मैन टू मैन ट्रांसमिशन है कि आपके आगे किसी ने कफ किया या किसी ने स्नीज किया या ड्रॉपलेट्स हैं वो उनके आप डायरेक्ट टच में आ गए तो ट्रांसमिट हो जाएगा, या ऐसा है कि कोई भी आदमी कहीं पे अगर ड्रॉपलेट्स होते हैं, इफ दे आर लाइंग ऑन ए मेटल सरफेस, किसी मेटल सरफेस के ऊपर अगर वो ड्रॉपलेट गिर जाते हैं और उनके टच में अगर आप आ जाते हैं तो भी आप ट्रांसमिशन हो सकता है कोरोना का। और इसीलिए ये सबसे पैनिक चीज यही है कि एक तो एसिम्टोमेटिक कैरियर्स हैं और एक इसका मैन टू मैन ट्रांसमिशन बहुत रैपिडली होता है। तो इन ये दीज आर द बेसिक थिंग्स जो हम सभी को पता भी होनी चाहिए, एंड आई होप कि ये हम सबको पता भी है। तो ये वर्ल्ड वाइड कोरोना जो है ये बहुत मेजर थ्रेट माना गया हेल्थ के लिए भी, और दूसरा वर्ल्ड इकोनॉमी में भी है कि मतलब दिस इज अ डेंजर टू वर्ल्ड इकोनॉमी। जो लॉकडाउन हुए, जो कंटेनमेंट हुई, उससे देयर वाज इकोनॉमिक रिसेशन, जॉब लॉस हो गया लोगों का, लोगों की लाइफ जो है वो एक अजीब तरीके से चेंज हुई। दे आर फोर्स टू स्टे इनसाइड, वो अपने घर के अंदर रुकना पड़ा उनको, और घर के अंदर रुकने से जो वर्क फ्रॉम होम है, जॉब फ्रॉम होम है, वो मैनेज करना पड़ा। और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि बच्चों के स्कूल क्लोजर हुआ, और इसके कारण कुछ बिहेवियरल डिसऑर्डर्स आए, कुछ इमोशनल डिसऑर्डर्स आए, कुछ सोशल डिसऑर्डर्स आए, और एक अजीब तरह का पैनिक, एंजाइटी, डिप्रेशन, और इन सबको मिला के इट लीडिंग टू इंटेंस ड्रेड। लोगों में एक अजीब तरह का भय पैदा हो गया, एक भय का माहौल बना इसके कारण। और इसमें सबसे बड़ा है कि लोगों को अपने हेल्थ ऑफ फैमिली की काफी चिंता रही कि हमारे जो फैमिली मेंबर्स हैं, जो बच्चे हैं, और स्पेसिफिकली जिनकी एज 50 या 60 ईयर से अबव थे, वो ज्यादा इसमें थ्रेट परसीव्ड ज्यादा था उनमें, उनमें डर भी ज्यादा था। दूसरा, घर से काम करने की भी एक स्ट्रेस फैक्टर रहा। एक घर से काम करने में जो आपको रिक्वायर्ड पैराफिनीलिया चाहिए, जो चीजें आपको चाहिए वो अरेंज करना भी एक स्ट्रेस का फैक्टर रहा। एक पोटेंशियल अनएम्प्लॉयमेंट भी रही, कुछ लोग ऐसे थे जो कंटेनमेंट के बाद और कंटेनमेंट से और लॉकडाउन से जो एम्प्लॉयमेंट थी, दे वर नॉट हैविंग एनी एम्प्लॉयमेंट, दे टर्न्ड आउट टू बी अनएम्प्लॉयड पर्सन, और उनका एक अलग स्ट्रेस रहा, उस फैमिली के ऊपर एक अलग स्ट्रेस रहा, और इन सब से ऊपर है बच्चों की हेल्थ और उनकी एजुकेशन। हर फैमिली को बच्चों के हेल्थ डेवलपमेंट और एजुकेशन का काफी ज्यादा पैनिक रिएक्शन रहा, और जो अब तक भी चलता जा रहा है। और बच्चे हैं वो अपने आप में दे आर फार मोर वरीड एंड दे वर फार मोर एंक्शियस एंड दे आर स्टिल कैरिंग दिस फीलिंग। वो पैनिक भी रहे, उनको उनके डर भी रहा, एंजाइटी रिएक्शंस भी उनके अंदर रही, और ये सभी तरह के फियर्स थे जो बच्चों ने भी फील किए अडल्ट्स के साथ साथ। वो अपने पेरेंट्स को प्रेशर में देखते थे तो पेरेंट्स को प्रेशर में देखते हुए या अपने ग्रैंड पेरेंट्स को प्रेशर में देखते हुए बच्चे भी दे वर फार मोर वरीड अबाउट दिस डिजीज। और ये तो एक सीधी सी बात है कि मरने से सभी को डर लगता है, और
जैसा कि मीडिया में और हर जगह बताया गया कि बच्चे और बुजुर्ग इसमें ज्यादा अफेक्टेड होंगे कोरोना में, तो बच्चों के भी एक स्टडी में ये पाया गया कि बच्चे भी दे आर फार मोर वरीड अबाउट डाइंग, कि कहीं हम मर ना जाएं। और ये एक सबसे एक इंटेंस ड्रेड होता है, एक बहुत ही फियरफुल चीज होती है लाइफ में कि अगर मुझे कोरोना हो गया तो आई एम गोइंग टू डाई, क्योंकि बच्चों का माइंड इमैच्योर है, इतना वो समझ नहीं पाते कि इसका डेथ रेट क्या है, मोर्बिडिटी क्या है, कोमोर्बिड कंडीशंस क्या है, ये बच्चे समझ नहीं पाए। उनको सिर्फ माइंड में एक चीज रही कि अगर हमें कोरोना हुआ तो हम मर सकते हैं, या हमारे दादा दादी या नाना नानी के कोरोना हुआ तो वो भी मर सकते हैं। तो ये एक उनके अंदर फियर रिएक्शन पैदा हुआ कोरोना के कारण। और दूसरा जो सबसे बड़ा उनके ऊपर इफेक्ट रहा कि स्कूल क्लोजर हुआ। इनिशियल 10 days 15 days तो दे वर वेरी हैप्पी कि स्कूल बंद हो गए, उनकी छुट्टियां होगी, लेकिन धीरे धीरे 10-15 दिन के बाद उनको ये रहा कि और स्कूल बंद होने के बाद दे वर फोर्स टू स्टे इनसाइड, लॉकडाउन हुआ, कंटेनमेंट हुई, वो बाहर निकल ही नहीं पाए बिल्कुल भी। और उसके बाद धीरे धीरे क्या रहा कि उनके घर के अंदर रहने से उनके डेवलपमेंट परस्पेक्टिव में क्या रहा, उनका सोशो और इमोशनल फैक्टर्स क्या रहे, उनके बिहेवियरल चेंजेस क्या रहे। और उसके बाद स्कूल क्लोजर्स के बाद जो ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई उसके क्या इल इफेक्ट रहे, उसके क्या एडवांटेज रहे। सो हमारे आज का जो टॉपिक ऑफ कन्वर्सेशन है वो यही रहेगा कि बच्चों के जो डेवलपमेंट परस्पेक्टिव था उसके ऊपर क्या इफेक्ट रहा। जैसा कि यू ऑल नो कि जो चिल्ड्रन, एडोलेसेंट एंड यंग एडल्ट्स सफर इंक्रीजिंगली फ्रॉम प्रोलॉन्ग्ड एंड मैसिव रिस्ट्रिक्टेड सोशल कॉन्टेक्ट्स। पहले लॉकडाउन 3 weeks का रहा, फिर इट वाज अगेन एक्सटेंडेड, देन इट वाज अगेन एक्सटेंडेड, उसके बाद सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस वर देयर। अब अनलॉकिंग के बाद भी हम ये देख रहे हैं कि स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, दे आर स्टिल नॉट ओपन फॉर द स्टूडेंट्स। तो जो सबसे ज्यादा अफेक्टेड रहे सोशल रिस्ट्रिक्टेड सोशल कॉन्टेक्ट में वो बच्चे ही रहे। और इस डेवलपमेंटल पर्सपेक्टिव में अगर मैं बात करूं फिजिकल पैरामीटर्स की, तो घर में बैठे बैठे वो लिथार्जिक हो गए। वो 10-15 डेज के बाद एक लिथार्जी है, एक इनर्शिया ऑफ मूवमेंट होती है कि वो बच्चे उठ के काम करने के लिए भी वो नहीं होते हैं, वो पूरा दिन बेड के ऊपर या सोफे में या अपने टेबल चेयर्स पे या उस पे पूरा दिन बैठे बैठे जो लिथार्जिक एक एटीट्यूड आ गया और एक लिथार्जिक बिहेवियर उनके अंदर पैदा हो गया। एक मूवमेंट तो रिस्ट्रिक्टेड रही रही, क्योंकि सबसे ज्यादा है अगर बच्चा स्कूल में जाएगा तो स्कूल में जाने के बाद देयर आर थाउजेंड ऑफ एक्टिविटीज। वो सुबह उठ के तैयार भी होता है, उसके बाद स्कूल में देयर सो मच ऑफ द मूवमेंट, और टीचर्स के साथ है, अपने फ्रेंड्स के साथ है, अपने कलीग्स के साथ है, उनकी इतनी मूवमेंट होती है, और जो स्पोर्ट्स है स्कूल में, मतलब देयर इज अ होल वर्ल्ड ऑफ एरिना इन स्कूल व्हिच वाज नॉट अवेलेबल एट द होम। तो ये लेस मूवमेंट तो उनका रहा ही रहा। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बॉडी भी अगर हम मूवमेंट नहीं करेंगे, इफ यू आर लिथार्जिक, तो बॉडी भी रिएक्ट करती है इन इट्स ओन यूनिक वेज। एक हमारे माइंड में एक छोटा सा पी शेप का एक ग्लैंड होता है जिसको हम पिट्यूटरी ग्लैंड बोलते हैं। तो पिट्यूटरी ग्लैंड में जो जितने भी बॉडी के रेगुलेटरी हार्मोन्स हैं, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी एक्सिस होती है, और हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी से रेगुलेटरी हार्मोन्स जो पूरे बॉडी को कंट्रोल करते हैं आपके, वो रिलीज होते हैं। और उस समय जो सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन की अगर मैं बात करूं तो वो ग्रोथ हार्मोन है। तो ग्रोथ हार्मोन हाइपोथैलेमस से ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन सिक्रीट होता है जो पिट्यूटरी के ऊपर एक्ट करेगा, और पिट्यूटरी से फिर ग्रोथ हार्मोन रिलीज होता है। और ग्रोथ हार्मोन पूरी बॉडी में आपके मसल्स में भी हेल्प करेगा, मसल डेवलपमेंट में, आपकी बोन डेवलपमेंट में, आपकी हाइट में, आपके फिजिकल पैरामीटर्स में, आपकी बोन कैल्सिफिकेशन में, मतलब हर चीज में जिसे हम ग्रोथ कहते हैं बच्चे की। तो अगर बच्चे की एक्टिविटी रिस्ट्रिक्टेड होगी, उसको स्पोर्ट्स नहीं मिला, उसको लिथार्जिक हो गए, इनर्शिया ऑफ मूवमेंट हो गया, उसका इफेक्ट क्या रहा कि वो ग्रोथ हार्मोन
इतना जो रिक्वायर्ड अमाउंट में सीक्रेट होना चाहिए वो रिक्वायर्ड अमाउंट में उतना रेगुलेशन नहीं हो पा रहा, विच कैन लीड टू द डिस्टर्बेंस इन द ग्रोथ ऑफ द चिल्ड्रन ऑल्सो। सो यहाँ पे मैं ये चीज बिल्कुल स्ट्रेस करना चाहूंगा कि चाहे वो लॉकडाउन है, कंटेन्ड एरिया है, रिस्ट्रिक्टेड सोशल मूवमेंट है, पर बच्चे को फिजिकल एक्टिविटी में जरूर इन्वॉल्व करें। जो पेरेंट्स हैं ये उनकी सबसे बड़ी ड्यूटी है इस कंटेनमेंट में कि बच्चे को फिजिकल एक्टिविटी में जरूर डालें। बच्चे की एटलीस्ट हाफ एन आवर टू वन आवर ऐसी चीज होनी चाहिए जिससे उसको एटलीस्ट ही शुड स्वेट। आज के मौसम में तो बैठे बैठे पसीना आ जाता है, लेकिन फिर भी फिजिकल एक्टिविटी में पसीना जरूर निकाले बच्चे का। डेट विल बी गुड फॉर हिज फिजिकल डेवलपमेंट ऑल्सो एंड साइड बाई साइड हिज मेंटल डेवलपमेंट ऑल्सो। मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स हो गए, जो मैं बोन की कैल्सिफिकेशन की बात कर रहा था और मसल डेवलपमेंट की बात कर रहा था, तो मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स भी ड्यू टू द लेस मूवमेंट है। इन सब का जो द कार्डिनल थिंग इज दैट कि अगर रिस्ट्रिक्टेड और नो मूवमेंट होगी तो दीज थिंग्स विल लीड टू ऑल दीज थिंग्स। और सबसे बड़ी बात है हम का था डेवलपिंग का था या जो वेल टू डू फैमिलीज थी, डेट वॉज वन फैक्टर। जो हमारा लोअर सोशो इकोनॉमिक स्ट्रेटा था, जो गरीब परिवार के बच्चे थे, वो कई बार कोरोना तो नहीं हुआ, दूसरी बीमारी के कारण दे सफर्ड अ लॉट आल्सो। उनको जो लाइफ सेविंग वैक्सीनेशंस होती थी, वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी बीच में डिस्टर्ब हुआ डेवलपिंग कंट्रीज में, और जो डिफ्थीरिया पोलियो और इनकी वैक्सीन एडमिनिस्टर होनी थी टाइमली वो नहीं हो पाई, तो जिससे दूसरी बीमारियों के कैचअप करने के भी चांसेस काफी रहे। तो दीज आर द सर्टन फिजिकल थिंग्स विच इज अफेक्टिंग, ऑल्दो इट्स ओनली 6 or 7 months नाउ, बट स्टिल मतलब एवरी डे काउंट्स इन द फिजिकल डेवलपमेंट ऑफ ए चाइल्ड एंड वी हैव रिस्ट्रिक्टेड आवर चाइल्ड फॉर अ पीरियड ऑफ 5 to 6 months। तो दीज आर द फिजिकल पैरामीटर्स जिसके कारण ये रहा। और दूसरा, बच्चे स्कूल में जाते थे, जो उनका मिड डे मील प्रोग्राम होता था, डेली उनको न्यूट्रिशियस डाइट मिलती थी, लेकिन वो मिड डे मील प्रोग्राम बंद होने से या स्कूल बंद होने से वो प्रोग्राम में उनको वो डाइट नहीं मिल पाई, जो बच्चों को एडवर्सली अफेक्ट भी किया। तो ये फिजिकल पैरामीटर्स थे जिनके ऊपर हम बात कर रहे थे अभी। अब दूसरा है कि फिजिकल के साथ साथ जो मेंटल इफेक्ट क्या रहा COVID-19 के लॉकडाउन का। एक तो हाई लेवल ऑफ स्ट्रेस रहा, जैसा हम पहले कह रहे थे, अगर घर में स्ट्रेसफुल माहौल रहेगा तो डेफिनेटली वो सबसे बड़ा इफेक्ट बच्चे के ऊपर ही करेगा। आइसोलेशन रही, अपने दोस्तों से नहीं मिल पाए, अपने टीचर से नहीं मिल पाए, अपने कलीग से, स्कूलमेट से, किसी से नहीं मिल पाए, तो उनके ब्रेन डेवलपमेंट को एडवर्सली अफेक्ट भी किया, एंड समटाइम्स विद इरेपरेबल लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस, जिनके अंदर पहले से बच्चे जो ज्यादा वरी एंड एंग्शियस सम रहते हैं, उन बच्चों में ये जो ब्रेन लॉस है वो ज्यादा इरेपेबल रहता है, क्योंकि स्कूल में उनको अपने फ्रेंड्स और टीचर का एक सपोर्ट सिस्टम रहता है, फार अवे फ्रॉम द होम, दैट इज अ वेरी गुड स्ट्रॉन्ग लर्निंग सिस्टम ऑल्सो एंड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ऑल्सो फॉर द गुड ब्रेन डेवलपमेंट, जो वो उनको नहीं मिल पाया उस वक्त। एक सबसे बड़ी बात है कि जब पेरेंट्स घर में थे, दिस इज ऑल्सो अ वेरी सोशल फैक्टर, कि ज्यादा टाइम घर पे रहने से कुछ फैमिली डिस्प्यूट्स भी अराइज हुए। माँ बाप के अंदर कुछ मतलब फैमिली फ्यूड थे, उनकी आपस में लड़ाइयां भी हुई, कुछ फैमिली मैटर्स थे जिनके ऊपर हीटेड आर्ग्यूमेंट और डिबेट भी हुई लॉकडाउन पीरियड में, और कुछ जो फैमिली सेपरेशन थे वो केसेस भी काफी हुए इस लॉकडाउन में। तो लेकिन उसका सबसे बड़ा इफेक्ट बच्चे के ऊपर है। अगर वो घर में कंटिन्यूसली ये देखेगा कि माय पेरेंट्स दे आर मतलब आर्ग्यूइंग ओवर सर्टेन थिंग्स, सो दे आर नॉट हैविंग गुड रिलेशंस, सो दे आर नॉट हैविंग हार्मोनियल रिलेशन विद ईच अदर, तो उसका सीधा सीधा इफेक्ट बच्चे के ऊपर काफी जाएगा। और इसमें ये काफी रहा लॉकडाउन पीरियड में, क्योंकि पूरा दिन घर रहने से डेफिनेटली आपस में पेरेंट्स के बीच में काफी ज्यादा आर्ग्यूमेंट्स और डिबेट्स हुए, और जिसका इफेक्ट बच्चों के ऊपर भी रहा। और अगर मैं गर्ल्स की बात करूं तो गर्ल्स को ज्यादा वो रहा, क्योंकि एक तो इंक्रीज जेंडर बेस्ड वायलेंस के केसेस भी हुए हैं, कि और दूसरा जो घर के काम
की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो लड़कियों को ज्यादा दी गई है। हमारा सोशल सिस्टम ही ऐसा है कि लड़कियां ज्यादा काम करती हैं घर में, और इस लॉकडाउन में भी उनके ऊपर जेंडर बेस्ड वायलेंस और इंक्रीज रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द हाउस होल्ड कोर्स रहा। और उसके बाद जो माइग्रेंट और डिस्प्लेस्ड चिल्ड्रन थे, जो माइग्रेंट लेबर थी, आप लोगों ने टीवी में भी काफी देखा होगा कि जो यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, जो दूसरे जिलों से हमारे यहाँ अपने अर्निंग के लिए जो लेबर आई थी, उनकी मूवमेंट भी रहे, बच्चे भी साथ में थे, उनके बुजुर्ग भी उनके साथ थे, एंड उनको ऑल्दो एडमिनिस्ट्रेशन से काफी हेल्प भी प्रोवाइड की गई, लेकिन स्टिल दे सफर्ड अ लॉट। अगर मैं बच्चों की बात करूं तो इस मूवमेंट में उनके माइंड के ऊपर एक परमानेंट वो हो जाता है, माइग्रेशन इटसेल्फ इज अ वेरी स्ट्रेसफुल इवेंट। तो यहाँ से वो माइग्रेट करके गए हैं वहां पे अपने पेरेंट स्टेट में, माइग्रेशन बच्चों के ऊपर परमानेंट लाइफ टाइम एक स्कार डाल देता है कि वो टाइम ये हुआ था और वी माइग्रेटेड, एंड दैट लीड्स टू द मतलब दैट लीड्स टू द ब्लॉक इन द मेंटल डेवलपमेंट ऑफ द माइग्रेंट चिल्ड्रन आल्सो इन सर्टेन केसेस। और सबसे बड़ी बात है कि पेरेंट्स भी कंफ्यूज थे कि हाउ टू एड्रेस देयर चिल्ड्रंस फियर और हाउ टू एक्सप्लेन एक्सट्रीम कंटेनमेंट मेजर्स लाइक सोशल डिस्टेंसिंग। पेरेंट्स भी लैक ऑफ नॉलेज या स्ट्रेस फैक्टर्स वो है कि बच्चों को जितने अच्छे से उनको एक्सप्लेन करना चाहिए था अबाउट ऑल दिस थिंग, वो इतना अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाए, तो बच्चों के कंफ्यूजन को और बढ़ा दिया, और उस कंफ्यूजन से बच्चों में मतलब इरिटेबिलिटी भी आई, कंफ्यूजन बच्चों के माइंड में रहा, और सबसे बड़ी बात है कि वो अपनी नॉर्मल लाइफ से काफी डिस्ट्रैक्टेड रहे। तो ये मैं अगर मेंटल स्टेट की बात करूं, इसके साथ साथ अगर हम बिहेवियर और इमोशनल इफेक्ट की भी बात करें, बच्चों के बिहेवियर और इमोशनल इफेक्ट क्या रहा? एक तो उनके माइंड में डर तो था ही था, फियर ऑफ अनसर्टेनिटी भी था कि पता नहीं क्या होगा, एक अनसर्टेनिटी रही उनके। और फिजिकल आइसोलेशन के साथ साथ सोशल आइसोलेशन भी उनका काफी रहा, और इसके साथ साथ क्लिंगीनेस भी थी बच्चों की, एक डिस्ट्रैक्शन रही बच्चों की काफी, इरिटेबिलिटी रही, स्कूल जा नहीं पाए, फ्रेंड से मिल नहीं पाए, तो एक इरिटेबल बिहेवियर डेवलप हो जाता है, इरिटेबल रहे बच्चे। और सबसे बड़ी बात है कि पूरी नॉलेज के बिना देवर ऑल्सो हैविंग द फियर ऑफ आस्किंग अबाउट पेंडेमिक, ये क्या है, कैसे है, कब खत्म होगा। अब भी बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं तो इसका रिप्लाई बहुत से पेरेंट्स दे नहीं पाते कि आगे फ्यूचर क्या है, आगे क्या रहेगा। तो ये सारी बातें रही कि उसके बाद पुअर स्लीप इंक्लूडिंग नाइटमेयर्स, जो अनसर्टेनिटी थी माइंड में, और अनसर्टेनिटी के साथ जो फियर था, दैट लीड्स टू पुअर स्लीप ऑल्सो इंक्लूडिंग नाइटमेयर्स, और स्लीप साइकिल भी डिस्टर्ब हुआ बच्चों का। यहाँ पे मैं ऐड करूंगा कि लेट नाइट तक बच्चे जगते रहे, लेट नाइट के बाद सुबह मॉर्निंग में वो मतलब इफ यू गो टू बेड लेट देन डेफिनेटली यू आर गोइंग टू राइज फ्रॉम द बेड वेरी लेट, तो बिल्कुल अपोजिट हो गया अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज का लॉकडाउन में। जब घर में रहे तो इसका रिवर्स इफेक्ट हो गया, देर रात तक जागे और फिर सुबह देर तक उठे, इससे उनकी इम्यूनिटी के ऊपर भी एडवर्स इफेक्ट रहा, क्योंकि हमारी बॉडी में एक सर्कैडियन रिदम होता है। इसके ऊपर नोबेल प्राइज भी दिया गया था मेडिसिन का और फिजियोलॉजी का कि सर्कैडियन रिदम क्या है, कि आपकी बॉडी के अंदर जो केमिकल्स और जो आपके स्लीप हार्मोन्स हैं वो एक पर्टिकुलर टाइम, डे टाइम में नहीं होते, नाइट में वो होते हैं, और लेट नाइट में वो कम हो जाते हैं, मॉर्निंग में दे डिमिनिश। तो पूरा स्लीप साइकिल था वो डिस्टर्ब हो गया, सर्कैडियन रिदम डिस्टर्ब हुई, जिससे उनको स्लीप की तो प्रॉब्लम रही, इम्यूनिटी भी उनकी वीक होती है। तो एक स्लीप साइकिल का ऑब्जर्वेंस बहुत जरूरी है, आप टाइम से सोए और टाइम से उठें।
एक एपेटाइट डिसऑर्डर रहा, बच्चों ने या तो कम खाया या बहुत ज्यादा खाया। कम खाया तो उनके ये रहा कि इम्यूनिटी का दैट टेक्स अ बीटिंग ऑन इम्यूनिटी कम हुई, और ज्यादा खाया तो वो ओबीस हुए। और ज्यादा खाने में भी जो हेल्दी न्यूट्रिशियस डाइट थी, एक तो लॉकडाउन के कारण हो सकता है अवेलेबिलिटी भी एक इशू रहा हो, और दूसरा टेस्ट के हिसाब से भी जो न्यूट्रिशियस डाइट थी वो नहीं ले पाए, तो ओबिसिटी में भी आपकी इम्यूनिटी कम हुई। जबकि करना हमें उल्टा चाहिए था, इम्यूनिटी को हमें बढ़ाना चाहिए था हेल्दी डाइट के साथ, लेकिन बिल्कुल इसका रिवर्स हुआ। तो एपेटाइट डिसऑर्डर्स भी रहे बच्चों में, और फिजिकल डिस्कम्फर्ट भी रहा। बच्चे कई बार एजिटेट भी हुए। एजिटेट क्यों हुए? क्योंकि उनको बाहर निकलने का टाइम ही नहीं टाइम था, और ना मतलब ऑर्डर्स भी ये थे कि यू हैव टू स्टे इनडोर्स, यू हैव टू स्टे सेफ। तो दे वर एजिटेटेड अबाउट दिस थिंग आल्सो कि व्हाई वी आर रिस्ट्रिक्टेड इनसाइड। एक इनअटेंशन रहा, रिड्यूस्ड अटेंशन स्पेन रहा उनका। बहुत टाइम तक एक चीज के ऊपर वो अटेंशन स्पेन अपना डिवोट ही नहीं कर पाए। और एक इम्पेयर्ड सोशल इंटरेक्शन रहा, जो स्कूल में और क्लास में अपने टीचर और बच्चों से जो वो बातें करते थे वो कर ही नहीं पाए। और अपने फ्रेंड्स में, अपने गली मोहल्ले में जो उनके फ्रेंड्स थे, जो शाम को या सुबह या छुट्टी वाले दिन जो उनको मिल बैठ के खेलते थे इकट्ठा, वो नहीं खेल पाए। तो इम्पेयर्ड सोशल इंट्रैक्शन जो है उनकी डेवलपमेंट को एडवर्सली अफेक्ट किया। और जो यंगर एज ग्रुप है, 3 to 6 years पर्टिकुलरली, दे आर मोर लाइकली अफेक्टेड देन द ओल्डर चिल्ड्रन। जो बच्चे, छोटे बच्चे, वो तो बाहर पार्क में खेल कितने खुश होते थे, वो पार्क में खेल ही नहीं पाए, बाहर खेल ही नहीं पाए, और दे वर फोर्स्ड टू स्टे इनसाइड। और दूसरा सबसे बड़ी बात है, एक रिस्क ऑफ चाइल्ड सेफ्टी का भी फैक्टर रहा इसमें। एंड चिल्ड्रन दे वर विटनेसिंग और सफरिंग वायलेंस एंड अब्यूज, पर्टिकुलरली अनसैनिटरी एंड क्राउडेड कंडीशन। जो जहां पे स्पेस क्रंच था, क्राउडेड कंडीशंस थी, तो उनको स्कूल या उनका बाहर निकल के खेलना, वो बच्चों के लिए डेट वॉज ए बून, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। वो अनसैनिटरी और क्राउडेड कंडीशन में थे वो बच्चे, उनकी सेफ्टी का भी एक इशू रहा। दूसरा, जो वल्नरेबल चिल्ड्रन थे, इवन रिस्क लूजिंग देयर लाइव टू प्रिवेंटेबल डिजीज, जैसा मैंने कहा कि जो लाइफ सेविंग वैक्सीन होती थी हमारे, वही नहीं मिल पाया क्योंकि एक्सेस टू हेल्थ केयर वाज वेरी लिमिटेड, एंड इनफैक्ट इट वाज डिसरप्टेड आल्सो। और साइकोलॉजिकल इफेक्ट की बात करूं, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस, क्योंकि ये ऐसा पहली बार हुआ है, इट वाज अनप्रेसिडेंटेड कि इतना बड़े देश में, इतनी बड़े पॉपुलेशन में, पूरे एक बार में ही इट वाज ए डिजास्टर। और डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत ही हम सब ने काम किया, तो डिजास्टर पूरे देश में लगना, इट वाज ए बिग ट्रॉमा फॉर सच ए लार्ज पॉपुलेशन, अ पॉपुलेशन ऑफ अराउंड 140 crores नाउ। तो उनके बच्चों के ऊपर पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर भी रहेगा, कंफ्यूजन, एंगर, बोर्डम, फ्रस्ट्रेशन। घर में पड़े पड़े बच्चे बोर हो गए। अगर मैं बात करूं कि हमारे, मेरे घर में भी जो बच्चे हैं, वो शुरू में तो वो 10-15 दिन बहुत खुश रहे कि छुट्टियां होगी, स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, पेपर नहीं देने पड़ेंगे, और अब वो भगवान से प्रे ये करते हैं कि भगवान हमारे जल्दी से स्कूल खुलवा दे, क्योंकि एक बोर्डम और फ्रस्ट्रेशन आ जाता है बहुत लंबे टाइम तक अगर आपको रिस्ट्रिक्शन हो जाए तो। फैमिली स्ट्रेस और कंफ्लिक्ट तो रहता ही रहता है, और इसमें आप न्यूज़पेपर में भी पढ़ते होंगे कि सुसाइड भी हुआ है, जो आइसोलेशन या क्वारंटाइन में जो पेशेंट्स एडमिट किए गए थे वो उन्होंने सुसाइड किया। तो ये सुसाइड का जो थॉट है, एक स्टडी में ये भी सामने आया कि बच्चों में भी ये एक माइंड में ये था कि सुसाइड टेंडेंसीज और सुसाइड वो करें, तो दिस वॉज ए वेरी वरिंग ट्रेंड। छोटे बच्चों के माइंड में अगर ऐसी थॉट आएगी तो वो दैट्स नॉट अ हेल्दी ट्रेंड। और उसके बाद इफेक्ट ऑफ इकोनॉमिक रिसेशन अलग से रहा। इकोनॉमिक रिसेशन फैमिली में वैसे हार्मनी नहीं आने देगा, एक डिस्कॉर्ड क्रिएट करेगा, तो वो डिस्कॉर्ड भी रहेगा। और
Against this sobering backdrop, the burden on children and adolescents, especially those already suffering from mental health problems, is expected to endure long after the pandemic is over. जो बच्चे पहले से, मैं कहता हूँ कि कुछ बच्चे वरी और एंग्शियस रहते थे, ये पेंडेमिक का इफेक्ट उनके ऊपर और ज्यादा उनके मेंटल ब्लॉक करेगा, मेंटल डेवलपमेंट को अफेक्ट करेगा, और हो सकता है कि इसका जो इफेक्ट है दैट विल कंटिन्यू फॉर द होल लाइफ टाइम फॉर दिस फॉर दोज चिल्ड्रन. सो दीज आर द सर्टन बिहेवियरल एंड वो एंड सोशल इफेक्ट. यू ऑल नो कि सोशल आइसोलेशन हो गया, बच्चे घर से नहीं निकल पाए, सोशल अलूफनेस हो गया. धीरे धीरे 2 महीने के बाद बच्चे अपने पेरेंट्स से भी इतना अच्छे से नहीं बात कर पा रहे थे, सॉरी, और अपने ग्रैंड पेरेंट्स से, पेरेंट्स से, ब्रदर सिस्टर से एक सोशली अलूफ होना शुरू हो गए. लैक ऑफ म्यूचुअलिज्म, एक दूसरे की जो हेल्प करने की टेंडेंसी थी वो इतनी नहीं रही बच्चों में, दैट ऑल्सो टेक्स ए बीटिंग. सोशलाइजेशन स्किल जो थी बच्चों में, स्कूल में जाते हैं तो दे लर्न द सोशलाइजेशन स्किल्स, एक पीयर ग्रुप होता है, दे एंजॉय देयर पीयर ग्रुप, वो सोशलाइजेशन हो ही नहीं पाया बच्चों का बिकॉज दे आर फोर्स टू स्टे इंडोर्स. और पेरेंटल वायलेंस भी, एक भी केसेस रहे कि पेरेंट्स खुद दुखी थे, पेरेंट्स खुद वो थे और उन्होंने अपना प्रोजेक्ट या अपने वायलेंस अपने बच्चों के ऊपर निकाली. वो इस तरह के केस, सोशल इफेक्ट्स भी कोविड के आए हैं. अब उसके बाद जो स्कूल बंद हुए उसका सबसे बड़ा इफेक्ट क्या रहा स्कूल क्लोजर का, कि हम ऑनलाइन क्लासेस की तरफ गए. ऑनलाइन क्लासेस में जो सबसे इम्पोर्टेंट वो रहा कि उनको घर बैठे ऑनलाइन लेक्चर्स या ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स या वो चीजें उनको देखनी पड़ी. और उसमें इसके इल इफेक्ट्स क्या रहे ऑनलाइन क्लासेस के, एक तो जो सोशल आइसोलेशन तो क्रिएट हुआ हुआ, एक ऑनलाइन क्लासेस या लर्निंग के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है दैट इज योर स्ट्रॉन्ग सेल्फ मोटिवेशन एंड टाइम मैनेजमेंट स्किल्स. और बच्चों के अंदर सेल्फ मोटिवेशन रेयरली होता है. स्कूल में टीचर इज द सोर्स फॉर देयर मोटिवेशन, इधर इज द फियर और इधर इज द मोटिवेशनल स्किल ऑफ द टीचर that keeps the student motivated. एक peer pressure होता है कि मेरे साथ वाला बच्चा मेरे से अच्छा कर रहा है या मेरे साथ वाले बच्चे को ये चीज समझ आ गई, तो by this he gets motivated to learn. लेकिन e-learning classes में ऐसा नहीं, online classes में ऐसा नहीं हो पाया. वो सिर्फ lecture को सुनते हैं और lecture को सुन के वो कितना समझ पाए, और वो समझने के लिए एक self motivation चाहिए थी, वो बच्चों में missing थी. और एक communication skill जो बच्चों की डेवलप होती है क्लास में वो डेवलप नहीं हो पा रही है ऑनलाइन क्लासेस में, दे आर द लिसनर्स ओनली. और एक जो उसके बाद जो उनके फर्दर क्वेश्चंस हैं या जो फर्दर इंक्वायरीज होती हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर, तो फर्दर वो इंक्वायरी कर ही नहीं पाए वो लोग. और एक असेसमेंट प्रॉब्लम्स भी ऑनलाइन क्लासेस की काफी हैं कि, और चीटिंग प्रिवेंशन इज ऑल्सो वन ऑफ द वरी ड्यूरिंग द ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट. और एक बच्चों में इनक्विजिटिवनेस होती है, चीजें बार बार क्वेश्चन पूछना या अपने ब्रेन को डाइवर्जेंट थिंकिंग की तरफ लेके जाना, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस दे लीड्स टू द कन्वर्जेंट थिंकिंग. एक स्टीरियोटाइप्ड लेक्चर है, बच्चा सुनता है और सुनने के बाद बस वो लेक्चर को स्टीरियोटाइप्ड होके ही लिमिट्स हिज थिंकिंग कैपेबिलिटीज और हिज इनोवेशन कैपेबिलिटीज टू दैट एक्सटेंट ओनली. जो इनक्विजिटिवनेस है वो एनकरेज नहीं करता है ऑनलाइन क्लासेस. और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि ये सिर्फ फोकस उसी के ऊपर करते हैं कि द थ्योरी एस्पेक्ट, बट व्हाट अबाउट द प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स. प्रैक्टिकल एस्पेक्ट नहीं हो पाता ऑनलाइन क्लासेस में. प्रैक्टिकल एस्पेक्ट होना बहुत जरूरी है. एक आप कोई भी टॉपिक वो है, इट शुड बी कोरोबोरेटेड विद द प्रैक्टिकल एविडेंस ऑल्सो कि ये प्रैक्टिकली इस चीज को हम ऐसे करें. इनोवेशन की लैकिंग है, इनोवेशन लैकिंग है ऑनलाइन क्लासेस में. और सबसे बड़ा बात, जो पुअर सोशो इकोनॉमिक स्ट्रेटा के बच्चे हैं उनके पास वो रिसोर्सेज ही नहीं है टू अटेंड दोज ऑनलाइन क्लासेस. और एक दूसरा सबसे बड़ी बात है कि जो आईज और, क्योंकि जितना लंबा टाइम हम इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन के ऊपर स्पेंड करेंगे उतना ही हमारे आईज और रेटिना के ऊपर भी इफेक्ट रहेगा. तो वो आईज के ऊपर इफेक्ट रहा और इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन के ऊपर ज्यादा टाइम स्पेंड करने से एक
मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक एडिक्शन तो रहा ही रहा, साथ में अटेंशन डेफिसिट भी रहा, हाइपरकाइनेटिक डिसऑर्डर, एक बच्चों में बड़ा कॉमन सा आज की डेट में फैक्टर होता है अटेंशन डेफिसिट हाइपरकाइनेटिक डिसऑर्डर। ये प्रोलॉन्ग्ड इलेक्ट्रॉनिक व्यूइंग या प्रोलॉन्ग इलेक्ट्रॉनिक जो स्क्रीन के ऊपर टाइम स्पेंड करते हैं, तो दिस इज वन ऑफ द कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर फॉर दैट। और एक इंटरनेट एक्सपोजर जो थे, दे पुश द चिल्ड्रन एट द रिस्क ऑफ ऑनलाइन सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन आल्सो, द एडल्ट्स बिल्डिंग द ऑनलाइन रिलेशनशिप्स विद द गुलेबल चिल्ड्रन एंड ट्रिंकिंग और प्रेशरिंग देम इनटू सेक्सुअल बिहेवियर आल्सो, and that leads to more frustration and that leads to the scar of the in their life permanently, and it's expensive also to arrange for a laptop and to arrange for the data transmission, to arrange for the online classes. This is time consuming and expensive too. So these are, but there are definitely certain good things. In spite of all these lockdown measures, we're still able to manage the online lectures to the students, to the children, to the all the persons who are affected due to this coronavirus. But this is a big sea-wide change. एक ऐसा चेंज आया, क्योंकि पहले हम सिर्फ ये एक हमारा फिक्शन या थॉट होता था ऑनलाइन क्लासेस, लेकिन नाउ दिस इज अ वेरी बिग रियलिटी। अब ऑनलाइन टेस्ट भी है, ऑनलाइन क्लासेस भी है, और सारी चीजें वो है। और दूसरा सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट क्या रहा कि हम लोगों ने इस वायरस के स्प्रेड को कंटेन किया, बच्चों में उतना ये फैल नहीं पाया, एंड बच्चों की पढ़ाई भी सफर नहीं हुई क्योंकि वो ऑनलाइन क्लासेस में रहे, लेकिन इसके साथ साथ हमने वायरस को फैलने से भी रोका। सो दिस वाज अ बिग अचीवमेंट। इतने बड़ा पॉपुलेशन बेस है हमारी कंट्री का, और उस पॉपुलेशन बेस में हम बच्चों को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होने दिया। कुछ केसेस आए हैं बच्चों के, अदरवाइज चिल्ड्रन आर सेफ। दिस इज अ वेरी बिग थिंग। एंड इसके साथ दीज आर द सर्टन फैक्टर्स which are affecting the children in this COVID transmission, but what is the solution? Solution is, एक famous anecdote है, एक आदमी अफ्रीका गया, अफ्रीका developing countries है या malnourished country है, वहाँ पे nourishment की भी problem है, और nourishment के साथ साथ उनके जो basic amenities है, basic facilities है African countries में, वो भी नहीं होती है। तो वहां पे एक व्यापारी व्यापार करने गया, और उसने देखा कि वहां तो किसी ने भी जूते नहीं पहन रखे हैं, जूतों का व्यापारी था वो, कि यहाँ तो किसी ने भी जूते पहन ही नहीं रखे हैं। तो वो इमीडिएटली अपने कंट्री में फोन करता, कहता कि भाई यहाँ तो किसी ने जूते ही नहीं पहन रखे हैं, तो हाउ कैन आई डू माई बिजनेस हियर, मैं यहाँ अपने बिजनेस कर ही नहीं सकता हूँ। एक दूसरा व्यापारी गया, उसने भी ही सॉ द सेम थिंग, वही चीज उसने देखी, और उसने कहा कि नहीं, यहाँ तो सारे नंगे हैं, और जूतों के और मेरे पास ट्रक भिजवाइए ताकि मैं यहाँ पे जूते अपने बेच सकूं, अपना बिजनेस सक्सेसफुली चला सकूं। तो आपके एटीट्यूड के ऊपर बहुत मैटर करता है कि आप क्या एटीट्यूड लेते हैं किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व करने में, और किसी भी चीज को देखने के देयर आर ऑलवेज टू पर्सपेक्टिव्स, कि एडवर्सिटी को अपॉर्चुनिटी में क्रिएट करना है, या यू आर बोर्ड डाउन बाय द एडवर्स सिचुएशंस। तो हमारी कमिटमेंट हमारे बच्चों के लिए, हमारी फैमिली के लिए, एंड टू द अनडिजर्व्ड कम्युनिटीज ऑल अराउंड द ग्लोब। ऐसे लोग जिनको, मतलब बच्चे हैं जिनको खाने का भी उनको ये है कि दे आर नॉट गेटिंग द फूड, दे आर नॉट गेटिंग द बेसिक अम्यूनिटीज, उसके लिए हमारी कमिटमेंट है कि हम उनको भी प्रोवाइड करवाएं ये चीजें। इट्स ए पावरफुल रिमाइंडर ऑफ द फैक्ट that we are not alone, we have each other. So in this time of crisis and disruption, there's opportunities for resilience, growth, extraordinary development also, and it should be a strategic multi-sectoral approach and synergy of intervention in health, nutrition, security, protection, participation, and early education. So there are three ways in which we can collectively protect our children, adolescents, and caregivers from the potentially devastating impact of this pandemic. The first is immediate public and private investment in mental health and psychosocial services and programs, especially in low resource settings. Community-based policies, programming, and service
that are adapted to the specific need of the children and the young people. And across our work, we must mobilize children and adolescents directly, listen to their need, and shape programs and services around their needs. As young people tell us, nothing for us without us. So, बच्चों की need और problems को समझ के ही हम अपने policies और strategies को plan करें, ताकि हम बच्चों के एक better development और एक better future उनको दे सके. क्योंकि ये एक disease है, एक pandemic है, लेकिन इस adversity को हम opportunity में create करें. और एक do spend good time with the children, जब भी आपको मौका मिले उनको physical activity के लिए जरूर prompt करें, उनको physical activity करवाएं. And yoga and meditation is one of the very good thing. आप yoga and meditation करवाएं. Rope skipping है, बचपन में रस्सी कूदना एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज मानी जाती है. तो आप ठीक है, बाहर नहीं निकल सकते, लेकिन अब तो वो restrictions lift हो चुकी हैं. लेकिन अगर फिर भी कंटेन्ड एरिया है, वहां पे आप रोप स्किपिंग है और फैमिली में बैठ के जो गुड स्टोरीज है और आपके लाइफ के जो रिच एक्सपीरियंसेस है, डू शेयर विद देम, बिकॉज दे आर योर ओन ब्लड. वो आपका खुद का खून है, और खुद का खून नहीं है, एक हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है फॉर आर फ्यूचर जनरेशन, दैट वी शुड टेक केयर ऑफ देम एंड वी शुड टेक केयर ऑफ आवर ग्रैंड चिल्ड्रन ऑल्सो. So, in the last, I would like to reiterate certain things. कुछ चीजें repeat मैं फिर करना चाहूँगा. एक तो आप खुद safe रहें, और एक दूसरा खुद safe रहने के साथ साथ आप लोग अपने जो low resource person है या lower socio economic strata है, उनके needs और उनके life के ऊपर जरूर ध्यान दें. Because हमारी कुछ social responsibilities भी हैं, वो भी we have to fulfill them. So I would rest my conversation here only, and if there are certain things or certain more points or certain suggestions, if I can gain from you people, then this is welcome thing for me also. First of all, I want to say thank you so much, sir, कि आपने हमारे participants को आज के topic के बारे में बहुत ही विस्तार से बताया कि कैसे हमारे आसपास बच्चे COVID-19 से इफेक्टेड हैं. There is some questions, if you permit, can I ask? Yes, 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 definitely. Questions means कि मतलब लोगों ने ध्यान से सुना. हाँ जी सर. Yes. तो पहला question, जैसे COVID-19 में सभी बच्चे घर पर हैं और फ्री माइंड में उनको नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो और कम कैसे करेंगे उनको? मैम प्लीज रिपीट योर क्वेश्चन प्लीज. तो जैसे COVID-19 में सभी बच्चे अपने घर पर रह रहे हैं, खाली दिमाग शैतान के घर के साथ साथ खाली दिमाग इनोवेशन का घर भी हो सकता है. वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उनके खाली दिमाग में फीड क्या करते हैं. लेकिन उसमें जैसे इंडोर गेम्स है मैम, जो जैसे बचपन में मैं अगर रिमेम्बर, जब भी फ्री टाइम होता था तो कैरम बोर्ड है, लूडो है, ये खेल सकते हैं. बच्चों को ग्रेटिट्यूड की वो दे सकते हैं. ग्रैंड पेरेंट्स अगर घर में है तो इट्स बिकेम अ बून फॉर देम. वो ग्रैंड पेरेंट्स उनको स्टोरी टेलिंग करवा करें, अच्छा मोरल स्टोरीज. एक मोरलिटी का फैक्टर जो हमारी सोसाइटी में है, दैट इज गेटिंग डिमिनिश्ड. अगर ग्रैंड पेरेंट्स के साथ बच्चे टाइम स्पेंड करें, so they have got so much of the stories, they have got so much of the life experience also. Aur ek book aur newspaper ki reading ki habit zarur dale bachcho mein. Aur yoga and meditation to hai hi hai. Aur sabse badi baat hai ki ladkiyon ke sath sath ladkon ko bhi ghar ke kaam ki aadat dal le to bahut hi acha rahega. Ye bahut acha idea diya aapne ki ladkon ko bhi ghar ki aadat chalwaye. Yes, yes. Haan ji. मतलब dignity of labor is there, मतलब boys and girls they are equal now. तो ऐसा क्यों कि घर का काम हमेशा लड़कियां ही करेंगी, लड़के क्यों नहीं कर सकते? हाँ जी सर, बिल्कुल सही बोल रहे हैं. सर एक क्वेश्चन. यस. तो आपने बताया कि बच्चों का सोशलाइजेशन करवाएं. हम्म. तो COVID-19 के दौरान कैसे करवाएं सर? तो घर में ही हैं बच्चे सारे.
तो सिर्फ घर के अंदर जितने मेंबर्स हैं उनके साथ ही वो कर रहे हैं लेकिन बाहर निकल नहीं रहे, तो उसके लिए आप क्या? वो तो कंटेनमेंट है, तो वो तो दीज आर द गवर्नमेंट ऑर्डर्स, घर से बाहर तो नहीं निकल पाएंगे। सोशलाइजेशन का सबसे बेस्ट अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ वो टाइम स्पेंड करें इस कंडीशन में। और दूसरा जो टेलीफोनिक उनके कजन ब्रदर्स हैं या वो है, मतलब दे कैन हैव अ टेलीफोनिक कन्वर्सेशन विद देम। और इसके साथ साथ सोशलाइजेशन का सबसे इफेक्टिव टूल क्या रहता है कि आप उसको एक वो दे, कोई भी सोशल कंडीशन दे या कोई भी सोशल वो दे डेली, एक या दो सिचुएशन, और उसमें वो क्या करेगा, उसके जो सोशल स्किल्स डेवलप करने का सबसे इफेक्टिव टूल यही है कि अगर घर में तीन भाई बहन है तो एटलीस्ट ये वो रहे कि दिन में 2 से 3 घंटे में इकट्ठा टाइम स्पेंड जरूर करें। ऐसा नहीं है कि हर बच्चा अपने कमरे में बंद होके बैठा है तो वो तो और ज्यादा इम्पेक्ट करेगा उन चीजों में। तो अगर सिबलिंग्स हैं, अगर भाई बहन साथ में हैं, तो दे शुड स्पेंड टाइम टुगेदर, उनको मोटिवेट करें कि, क्योंकि मैंने ये देखा है इंडियन फैमिलीज में कि जैसे ये मोबाइल और टीवी का एडवेंट हुआ है, इकट्ठा बैठ के खाना ही नहीं खा पाते हम लोग। हम एक जगह बैठ के अगर फैमिली में 5 मेंबर है, हर कोई अलग अलग बैठ के खाना खा लेता है, इकट्ठा बैठ के खाना खाएं, फैमिली को भी एक हेल्दी एनवायरनमेंट मिलेगा और बच्चे सोशलाइज, एटलीस्ट फैमिली के साथ तो सोशलाइज हो रहे हैं, दे आर लर्निंग द सोशलाइजेशन स्किल्स। एक और मैं बताऊंगा कि जैसे बुक्स एंड न्यूज़पेपर रीडिंग्स के साथ साथ जो रीडल्स हैं, जो ये पजल्स हैं, ये जरूर सॉल्व करें उनकी इनोवेशन या उनके डाइवर्जेंट थिंकिंग के लिए। हाँ नहीं, मैं अपना बताता हूँ कि मैंने आई डेवलप दिस हैबिट इस लॉकडाउन में, ऑल्दो हमें टाइम नहीं मिला क्योंकि वी वर इन द एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, बट स्टिल जब भी वो मुझे मिला तो मैं जो न्यूज़पेपर में क्रॉसवर्ड्स हैं या वर्क पहेली है, मतलब आई गॉट अ वेरी स्पेसिफिक डेवलप दिस स्पेसिफिक होगी, अब मैं इनको छोड़ता ही नहीं हूँ डिस्पाइट ऑफ माई बिजी शेड्यूल, मैं ये पजल्स, रीडल्स, क्रॉसवर्ड्स ये जरूर फिल करता हूँ। And this is a very good thing also. It leads to your development of your mental faculties. तो मिस सविता को मैं वोट ऑफ थैंक्स के लिए आमंत्रित करती हूँ, तो मिस सविता आप कंटिन्यू करें। First of all, I would like to propose a vote of thanks to Dr. Ved Prakash for gracing today's webinar. Thank you, sir, for an enlightening and interesting thoughts on this topic. I would like to express our profound gratitude to our principal ma'am, Dr. Anita Sehrawat, for her presence and support in this webinar. I would also like to thank our beloved IT team, Mrs. Sonia Malik and Mrs. Shakuntala Gupta, for their technical support and guidance. Finally, the wonderful participants who have turned up in such great numbers, I would also like to thank you for your cooperation. Once again, I thank for your cordial cooperation. Thank you so much. Be happy, stay home and stay safe. Thank you, ma'am.